गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ऑफ ग्रेड 4, आई एम योर इंग्लिश टीचर खुशी दादीज एंड टुडे वी विल कंटिन्यू विथ ब्लॉक 11, वीक 11 डे 1, ओके. वीक 11 डे 1 मेंशन टुडेज डेट एंड दिस न्यू टॉपिक विल बी एडवर्ब्स. हमने टाइप्स ऑफ एडवर्ब्स पढ़े हैं, एडवर्ब ऑफ मैनर, टाइम, फ्रीक्वेंसी, दिस वी हैव स्टडीड. मैनर, टाइम एंड प्लेस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, मैनर जिसमें ly लगा हो, प्लेस जो प्लेस डिस्क्राइब करता हो, हियर, देयर, ओके, एंड टाइम जो बताता हो, ठीक है, येस्टरडे, टूडे, टुमोरो, सडनली, बिफोर, पंचुअली. दिस थ्री थिंग्स यू रीड प्रॉपरली. ओके, एडवर्ब्स वी हैव सीन अर्लियर ऑल्सो. सो वी विल स्टार्ट विथ वीक 11 डे 1. द सेंटेंस इज लाइक आर ग्रुप फाउंड सेवरल सिंगिंग बर्ड्स everywhere on the river, theirs did not find any. Okay, R ka O capital at last full stop, river ke baad comma. Got it? R is possessive adjective, group is noun, found is verb, several is adjective, singing is again adjective, birds is noun, everywhere is adverb. Kya hai ye? Adverb. Everywhere adverb show kar raha hai. Adverb of place. On is preposition, the is article, river is noun, theirs is pronoun, did not find is verb, and any is indefinite pronoun. Indefinite pronoun, pronoun जो exactly होते हैं, जैसे he, she, it, तो उनको हम बता देते हैं pronoun जो exactly है कि इतने हैं. But any क्या है, any, many, ये सब क्या है, हमें पता नहीं है कितने हैं, तो ये indefinite pronoun है. Got it clearly? Now come to the questions. First question is change the adjective to another one to show color, sound, quality or number. ठीक है, adjective change करना है other one में, show करना है color, sound, quality or number. So blue or soft जैसे मैंने change कर दिया. Adverb आपको change करना है तो adverb there, nearby, तो place आप दूसरा भी बता सकते हो. Change the sentence to present tense. Present tense means you have to find the verb. Verb is here found. Found क्या है? पास्ट टेंस है. फाउंड क्या है? पास्ट टेंस है. इसका प्रेजेंट टेंस क्या होगा? फाइंड. तो फाउंड का फाइंड हो जाएगा. फाइंड क्यों लिखा? बिकॉज आर ग्रुप, एक ही ग्रुप के बारे में बोला है, तो एक के साथ तो वर्ब के साथ है, सॉरी यस लगता है, सो वी हैव रिटन फाइंड्स. पिक आउट द फ्रेज यू फाइंड. फ्रेज विद द एडजेक्टिव फाइंड करना है, ठीक है. सेवरल सिंगिंग बर्ड्स, सेवरल और सिंगिंग दोनों एडजेक्टिव है और बाद में बर्ड्स है. यू नो इन द फ्रेज देर इज नो वर्ब. Identify the possessive pronoun and change it to possessive adjective with its noun. Possessive pronoun हमने find कर लिया, theirs, और उसका possessive noun या possessive adjective, you can say we have written reliances, okay? Sixth, singing. Sixth का क्या है? Imposter verb you have to find. Imposter verb is singing. Singing क्या है? Adjective है. Which are part of speech is this? Adjective. Noun है क्या? नहीं. This is adjective. Got it clearly? Done everyone. Come to week 11 day 2. Same mention today's date 21. This is your classwork. ठीक है, punctuate the sentence. You have to punctuate. Mitesh is going far into the deep forest to collect firewood. Okay. Mitesh क्या है? Proper noun. Is going क्या है? Verb, helping verb or main verb. You can say far is adverb. Place बता रहा है ना? Into is preposition, the is again article, deep is what? Adjective. Deep, forest means noun, then before that noun we can say there is always adjective, so deep is adjective. To collect is imposter verb. It is what? Imposter verb. Imposter verb is what? ing wala words that comes before a noun or 2 plus verb is known as imposter verb. Firewood is again noun. Got it clearly? This means we have done the analysis. Now come to question answers. Here the question answers on the next page. Come to page number 66. First question has been asked like change the proper noun to common noun. So proper noun here दिया हुआ है मितेश. मितेश क्या है? Proper noun है, boy है. So we have written common noun boy. The adjective to another one. Adjective we have written like green or dark. ठीक है, एडजेक्टिव टू द नाउन दैट हैज नन ऑफ टू शो द कलर साइज डेथ. ठीक है, ऐसा एडजेक्टिव आपको ऐड करना है टू द नाउन जिसके पास कोई एडजेक्टिव नहीं है. फायरवुड, कैसा फायरवुड? ब्राउन फायरवुड यू कैन से. ठीक है, इजी वन यू कैन राइट. चेंज द एडवर्ब टू सी मीनिंग चेंजेस.
चेंज एडवर्ब चेंज कर सकते हो. एडवर्ब इज फार, तो फार का क्या हो जाता है, नियर भी आप कर सकते हो. नेम द टेंस, सर्कल द हेल्पर वर्ब एंड फाइंड द इम्पोस्टर वर्ब. ठीक है, नेम द टेंस. टेंस कौन सा है, विच टेंस इज दिस, इज गोइंग, तो ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है. ठीक है, फिफ्थ का क्या है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है. और हेल्पर वर्ब क्या है, हेल्पर वर्ब हमने सर्कल कर दिया यहाँ पे इज, मैंने यहीं पे सेंटेंस में ही आई हैव डन हेल्पिंग वर्ब इज. तो दिस इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन 5, यू कैन से, यू कैन राइट 5 ओवर हियर. ठीक है, एंड फाइंड द इम्पोस्टर वर्ब, इम्पोस्टर वर्ब ऑल्सो आई हैव सर्कल्ड इम्पोस्टर वर्ब टू कलेक्ट. ठीक है, दिस वी हैव डन इन द सेंटेंस ओनली. गॉट इट क्लियरली. टेक द वर्ड फॉरेस्ट, फॉरेस्ट से लेना है एंड यू हैव टू मेक अ फ्रेज ऑफ योर ओन. देर इज नो फ्रेज इन द सेंटेंस, यू हैव टू मेक ऑन योर ओन. तो यू हैव टू यूज एडजेक्टिव बिफोर फॉरेस्ट. तो फॉरेस्ट कैसा फॉरेस्ट, डार्क एंड ग्रीन फॉरेस्ट यू कैन राइट. ओके, कीप दिस इन माइंड, यू हैव नॉट टू यूज एनी वर्ब इन द फ्रेज. चेंज द प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन हियर ऑलरेडी बीन गिवन इज इनटू. ओके, इनटू है तो हम लिख सकते हैं बिसाइड. बिसाइड मीन्स वॉट, पास ही होता है. नियर का मीन्स ही बिसाइड होता है. सो चेंज द प्रीपोजिशन, सो आई हैव रिटन लाइक बिसाइड. सो अंडरस्टैंड इट वेल, देन डू इट. इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट, वी विल सॉर्ट इट आउट इन आवर जूम क्लास. ओके, थैंक यू.